हेलो दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं बिग फैन का ये टॉय कीबोर्ड जो आज ही फ्लिपकार्ट से आया हुआ है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ये अनबॉक्सिंग की प्रक्रिया चल रही है। इसको हम काटेंगे और देखेंगे। बहुत ही लाजवाब फीचर सुनने को मिल रहा था मगर अब देखा नहीं था। और ये खुल रहा है बहुत ही नया चमचमाती। और ये खुल गया है तो छोटा मगर इसका फीचर बहुत बढ़िया है। नया लोगों के लिए बहुत ही कर सकते हैं। अभी ये बैटरी नहीं है, इसीलिए हम इसको अडेप्टर से लगा के देखेंगे। और जिससे हम चार्जर में लगा के देखेंगे और बजा के देखते हैं ये कैसे बजता है। मस्ती अब गाना बजा के देखेंगे इसमें।